ये जो औषधि हम आपको दिखा रहे हैं, यह कालाबाशा होती है और एक थाई तुलसी होती है, उसकी तरह ही इसका पत्ता होता है। आप देख सकते हैं, बस ये थोड़ा सा जो है ज़्यादा ग्रीनरी में और छोटा होता है उसका पत्ता जो है। और इसमें इस तरीके की जो है कलियाँ सी होती हैं बनी हुई, कांटेदार पेड़ होता है ये, लेकिन बहुत ही दुर्लभ औषधि है कालाबाशा। आप समझ सकते हैं, इस तरीके के जो है इस पर फ्लावरिंग आती है, इस तरीके के फूल लगते हैं कालाबाशा में। और ये खांसी के लिए एक बहुत दुर्लभ और बहुत ही शानदार औषधि है। काफ़ी बड़ा पेड़ हो जाता है, आप देख सकते हैं। खांसी में इसको जो है तवे पर भूनकर राख बनाकर शहद के साथ खाने से ये खांसी 3 दिनों में गायब कर देता है। बहुत शानदार, बहुत दुर्लभ औषधि मानी जाती है कालाबाशा। दमा, अस्थमा रोगियों के लिए जो है यह एक वरदान है। इसके पूरे पंचांग को भूनकर जो है उसका जो है चूर्ण बनाकर शहद के साथ खाने से काली खांसी और अन्य दमा, अस्थमा संबंधी बीमारियों में काफ़ी राहत मिलती है। बहुत शानदार दुर्लभ औषधि है, आप उपयोग करें। बहुत सारी कंपनियां इसका उपयोग करती हैं दवाई बनाने में। आप पौधे की पहचान कर सकते हैं, कांटे होते हैं इस पौधे में।